Good morning class. Today's topic is sounds of vowel U. ठीक है, U का जो साउंड होता है वो होता है आ. ओके, जैसे यहाँ पे लिखा है U B. U का साउंड हुआ अ और B का बा, तो क्या हो गया अब. तो ये हुआ अब. ये अब वर्ड्स हैं U D. U का साउंड हुआ अ और डी का ड, यानी अड. ये अड वर्ड्स हैं. फिर यू टी. यू का साउंड अ, टी का ट, यानी अट. ये अट वर्ड्स. फिर यू एन. यू का साउंड हुआ अ और एन का ना, तो ये हुआ अन. ये अन वर्ड्स. ठीक है, जैसे ये हम पढ़ेंगे अब वर्ड्स. सी यू बी कब, आर यू बी रब, एच यू बी हब, डी यू बी डब, पी यू बी पब. ये हैं एडवर्ड्स. बी यू डी बर्ड, सी यू डी कड, टी एच यू डी थर्ड, डी यू डी डड, एम यू डी मड. फिर ये एडवर्ड्स. एन यू टी नट, बी यू टी बट, एच यू टी हट, सी यू टी कट, जे यू टी जट. अब ये अनवर्ड्स. एफ यू एन फन, जी यू एन गन, एन यू एन नन, बी यू एन बन, आर यू एन रन. ओके, थैंक यू क्लास.